अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। सो एक जॉब जो आप कनाडा में कर सकते हैं वो है एक्सकेवेशन में इन द कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री। और एक्सकेवेटर ऑपरेटर जो होते हैं बेसिकली फ्रॉम $30 टू अप टू $200 वो अर्न कर सकते हैं पर आवर। और अगर वो चाहें तो वो अपनी कंपनी भी ओपन कर सकते हैं। तो इस वक्त जो आप ये वीडियो देख रहे हैं इसमें हमारा जो ऑपरेटर है बेसिकली वो एक फार्म लैंड को लेवल करने की कोशिश कर रहा है बिकॉज समबडी वांट्स टू मेक अ स्टोरेज स्पेस ऑन द फार्म प्रॉपर्टी। सो इस वक्त आप देख सकते हैं कि थोड़ा काम हम कर चुके हैं और ये कि एक डंप ट्रक अभी आया है जो कि मिट्टी लेकर आया है टू बेसिकली लेवल आउट दिस लैंड। और जो ऑपरेटर है वो बेसिकली इस वक्त डंप ट्रक ड्राइवर को गाइड कर रहा है कि किस तरह ही नीड्स टू लाइक टेक ऑफ द लोड एट व्हाट एग्जैक्ट लोकेशन ताकि वो फिर इसको फर्दर स्प्रेड कर सके। डंप ट्रक ड्राइवर जो होते हैं फ्रॉम $30 टू $60 डिपेंड्स अगर वो ओन करते हैं। सो दे ऑब्वियसली मेक मोर मनी व्हेन दे ड्राइव दिस इक्विपमेंट, बट एटलीस्ट दे मेक लाइक $30 per hour and per kilometer to per mile they make money of the equipment usage, right? तो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में फेयरली बहुत अच्छी जॉब्स अवेलेबल हैं इन कनाडा। यू कैन अगर आपके पास स्किल अवेलेबल है टू ऑपरेट लाइक हैवी इक्विपमेंट लाइक एक्सकेवेटर और अ ड्रम ट्रक, यू कैन डेफिनेटली मेक गुड मनी हेयर। सो प्लीज़ वॉच दिस वीडियो। अभी आप इसमें देखेंगे कि हमारे पास जो ये प्रॉपर्टी है इस पे सर्वे भी हुआ है। आई हैव लाइक द प्रॉपर्टी पॉइंट्स मार्क एज वेल एंड द लेवल पॉइंट्स आर मार्क एज वेल ताकि उस हिसाब से हमारा जो ऑपरेटर है इस लैंड को लेवल कमर्शियल पाइपलाइन की साइट जहाँ पर एक्सकेवेटर ऑपरेटर्स काम कर रहे हैं और वो बहुत अच्छे बेनिफिट्स अर्न कर रहे हैं। अभी ये है हमारे ऑपरेटर का केक कॉज ही लव्स टू एक्सकेवेट। एक्सकेवेटर ऑपरेटर्स के लिए काम थ्रू आउट द सीज़न अवेलेबल है इन समर इन स्नो। इस वक्त आप देख रहे हैं एग्जांपल ऑफ लाइक रेजिडेंशियल हाउसिंग मार्केट जहाँ पे जो घर वगैरह सारे कंस्ट्रक्ट होते हैं वो बेसिकली कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के जो एम्प्लॉयज़ होते हैं या वर्कर्स होते हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। आप देखें ये पूरा घर लकड़ी का बना हुआ है बट इस घर की जो फाउंडेशन है वो बेसिकली एक इक्विपमेंट उसमें यूज़ हुआ है वो है एक्सकेवेटर। आपके मैं इस वक्त मौजूद हूँ बीसी के एक शहर एबट्सवर्ड में जहाँ पे एक माउंटेन है उसका नाम है ईगल माउंटेन। और अगर आप इसके बारे में इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो ये एक वन ऑफ द बेस्ट लोकेशन है जहाँ पे बहुत खूबसूरत घर बने। इस माउंटेन पर मिनिमम जो वेकेंट लॉट की जो प्राइस है वो है अराउंड $500,000। यही लॉट की प्राइस इस माउंटेन पे अराउंड 3 years बैक इट वाज $350,000, बट नाउ इन्फ्लेशन एंड ऑल एवरीथिंग हैज़ गॉन अप इन प्राइसेस। बट अगर आप एक $5 लाख का आप एक खाली सिर्फ प्लॉट लेते हैं और आपने उस पर घर बनाना है सो इट्स गोना कॉस्ट यू मिनिमम $600,000 ऑन टॉप ऑफ द लॉट प्राइस। सो टोटल आपको $11 लाख में आपको इस तरह का घर मिल सकता है कनाडा में अगर आप ब्रांड न्यू घर ख़रीदना चाहें। Beautiful landscape on Eagle Mountain, Abbotsford, British Columbia। आप ये देखें कि किस तरह से प्रॉपरली लैंडस्केपिंग यहाँ पे हुई हुई है एंड चेक आउट कि किस तरह से पत्थर जो हैं बेसिकली उनकी वॉल बनी हुई है और किस तरह से इस पहाड़ को काटा हुआ है एंड इसमें से रोड बनाया हुआ है। और ईच ऑफ दीज हाउसेस basically required to have like some sort of excavation work done। so by all means आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में एक्सकेवेटर क्या स्किल कितना इम्पोर्टेंट है और इसकी क्या वैल्यू है और इसको ऑपरेट करने वाले जो हैं बेसिकली हाउ मच दे कैन अर्न, दे कैन ईजिली मेक अ हाउस। So guys, thank you for all the love and support. Kindly like,
share and subscribe my channel, and I'm gonna meet you again soon inshallah. Apna khayal rakhein. Allah hafiz. See you again.